तो दोस्तों आइए देखते हैं पंजाब के एक एडवांस्ड डेयरी फार्म गिल डेयरी फार्म का एक ओवरव्यू। दोस्तों इस डेयरी फार्म की हमने कुछ एक वीडियोस आपके साथ शेयर की हैं। जिन दर्शकों ने वो वीडियोस नहीं देखी हैं वो इस वीडियो के ऊपर आने वाले आई बटन को क्लिक करके उन वीडियोस को देख सकते हैं। दोस्तों ये जो डेयरी फार्म है ये एक एडवांस डेयरी फार्म है और यहाँ पर जो है एडवांस इक्विपमेंट की मदद से पशुओं का पालन किया जाता है। यहाँ पर मेनली हॉलिस्टीन फ्रीशियन गाय रखी गई हैं। जो भी पशु यहाँ पर मौजूद हैं वो बहुत ही अच्छी ब्रीड के हैं और 50, 55, 60 लीटर तक दूध देने वाले पशु यहाँ पर मौजूद हैं। दोस्तों हमने इस वीडियो में इनकी कुछ मशीनरी को, इक्विपमेंट्स को कवर किया है। वीडियो की शुरुआत में आप जो इक्विपमेंट को देख सकते हैं इसका नाम है TMR। इसे अंग्रेज़ी में टोटल मिक्स्ड रेशन कहते हैं। इस मशीन की मदद से पशुओं को जो चारा है वो मिक्स करके खिलाया जाता है। और ये जो इक्विपमेंट है ये 50 पशुओं से ऊपर वाले डेयरी फार्म्स में मेनली यूज़फुल रहता है। इसके काफ़ी सारे फ़ायदे हैं, जैसे कि इससे अलग अलग आप फीड्स को मिक्स करके अपने पशुओं को दे सकते हैं। पशुओं को हरे चारे के साथ जो भी आपका फीड है उसे एक फिक्स प्रपोर्शन में मिक्स किया जाता है। इनकी जो फीड का फार्मूला है वो इन्होंने एक वीडियो में हमारे साथ शेयर किया है। जैसा कि मैंने आपको बोला कि आई बटन में हमने उस वीडियो को भी लिंक किया हुआ है। TMR में हमें जो एक और चीज़ अच्छी लगी वो ये थी कि इसके अंदर एक वेइंग स्केल भी है, तो आप जैसे जैसे फीड को डालते जाएंगे उसका वज़न भी साथ साथ होता जाएगा। तो जो भी हमने रेशियो प्रपोर्शन फिक्स किया है वो लाइव मेंटेन भी होता रहेगा। मिक्सिंग करने के बाद TMR के थ्रू ही डायरेक्टली जो मिक्सचर है उसे पशुओं को परोसा जाता है। आप वीडियो में देख सकते हैं कितना खुश होकर के पशु अपने फीड को खा रहे हैं। दोस्तों डाइट जो होती है हमारे तजर्बे के हिसाब से डेयरी फार्म में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है, जिसके ऊपर कि पशुओं की सेहत, दूध की प्रोडक्टिविटी, उनकी लाइफ साइकिल डिपेंड करती है। इस एस्पेक्ट को बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना चाहिए। अगर आप एक अच्छा कामयाब डेयरी फार्म चलाना चाहते हैं तो जितना इम्पोर्टेंस हम पशु खरीदने को देते हैं उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंस हमको पशुओं की फीड के ऊपर देना चाहिए, क्योंकि जितना अच्छा पशु रहेगा, जितना बढ़िया ब्रीड का पशु रहेगा वो उतना ही ज़्यादा दुधारू होगा और उसकी उतनी ही ज़्यादा जो न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट होती है तो वो फीड से ही पूरी होनी है। वीडियो में आप इस डेयरी फार्म के शेड को, यहाँ पर पशुओं की बैठने की व्यवस्था को, उनके चरने की व्यवस्था को भी अच्छी तरीके से देख सकते हैं। काफ़ी मैं कहूँगा कि साइंटिफिक तरीके से इन्होंने ये फार्म डेवलप किया है। कई बार आपने यूट्यूब पे वीडियोस देखी होंगी जिनमें दिखाया जाता है कि आप डेयरी फार्म से करोड़ों रुपए कमा सकते हैं, लाखों रुपए कमा सकते हैं। तो मैं कहूँगा कि अगर आप एक ऐसा फार्म सेट करते हैं तभी आप सपना देखें, अदरवाइज़ डेयरी फार्म्स को प्रॉफिट में ला पाना अपने आप में एक चैलेंज होता है। करोड़ों कमाना तो दूर की बात है। दर्शकों की एक डिमांड रहती है कि कोई ऐसा डेयरी फार्म बताया जाए जहां पर से अच्छे ब्रीड के पशु खरीदे जा सके। तो दोस्तों ये जो डेयरी फार्म है ये कोई रेगुलर कैटल सेलर नहीं है, लेकिन यहाँ जो भी पशु सरप्लस में होते हैं एवरेज 20 से 25 पशुओं को ये सेल भी करते हैं। हमने इनकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी आपके साथ इसी वीडियो में शेयर कर दी है, तो आप इनसे कांटेक्ट करके अगर अच्छे पशु खरीदना चाहें तो आप ज़रूर कांटेक्ट करें। हमारी रिकमेंडेशन है कि ऐसे पशु आपको बहुत ही रेयर जगहों पे देखने को मिलेंगे। दोस्तों अब हम आपको ले चलते हैं इनके मिल्किंग पार्लर एरिया में। मिल्किंग पार्लर जो होता है ये गायों का दूध निकालने के लिए की गई व्यवस्था है। इसमें जो मशीनें हैं दूध निकालने वाली वो ऑलरेडी फिक्स्ड रहती हैं। पशु जो है एक साइड से एंटर करते हैं, उनकी जो है सफाई की जाती है और उसके बाद जो सक्शन मशीनें हैं वो लगाई जाती हैं। इस अरेंजमेंट की जो खासियत है वो ये है कि इसमें काम बहुत ही फुर्ती से होता है और जो अपने खुद के शरीर की थकान भी बहुत कम होती है, लेबर भी बहुत कम होती है। आप वीडियो में देख सकते हैं कि यहाँ पर जो घर की महिलाएं हैं वो भी डेयरी फार्मिंग का काम कर रही हैं। इस
मिल्क पार्लर को ऑपरेट कर रही हैं। तो ये बहुत ही एक अच्छा नज़ारा है जिसमें कि पूरे आप परिवार का योगदान देख सकते हैं। हमारी कोशिश रहती है कि ऐसा कोई भी फार्म हमें देखने को मिले तो हम उसे आपके साथ ज़रूर शेयर करें। तो मिल्किंग पार्लर में जैसा मैंने शेयर किया, काम काफ़ी फुर्ती से होता है और कम से कम लेबर में होता है। आप देख सकते हैं कि जो पशु है वो हाइट पे खड़ा हुआ है, तो ऐसे में जो इस पार्लर में मशीनों को ऑपरेट करता है उसकी कमर पे भी कम ज़ोर पड़ता है। इसमें जितना भी दूध निकलता है वो एक जगह पे इकट्ठा हो जाता है और वहाँ से बीएमसी, जिसे कि बल्क मिल्क चिलर भी कहते हैं, जिसमें कि दूध एक साथ ठंडा हो जाता है, वहाँ पर दूध पूरा इकट्ठा होता है और वहाँ से दूध कलेक्शन करके या तो टैंकर के माध्यम से या टैंक्स के छोटे छोटे माध्यम से आगे पहुँचा दिया जाता है। दोस्तों, पशुपालन के जो व्यवसाय में सबसे अगर कोई इम्पॉर्टेंट चीज़ है जिसके ऊपर पशुओं की सेहत डिपेंड करती है तो वो होती है सफाई। अभी आप स्क्रीन पे जो देख रहे हैं इसे कहते हैं काऊ डंग स्क्रैपर। ये ट्रैक्टर के आगे एक वाइपर किस्म का लगाया गया है जिसके मदद से गोबर को साफ़ किया जा रहा है। ये बहुत ही एक अच्छा इक्विपमेंट है जिससे कि बहुत फुर्ती से सफाई हो रही है। ये इक्विपमेंट डेयरी फार्मिंग के लिए एक वरदान है। इसकी मदद से जो है सफाई बहुत फुर्ती से होती है, बहुत ही अच्छे तरीके से होती है। इस काऊ डंग स्क्रैपर की वीडियोस हमने पहले भी आपके साथ शेयर की थी और काफ़ी अच्छा दर्शकों का रिस्पांस आया था, काफ़ी दर्शकों के कमेंट भी आए थे। तो दोस्तों, वीडियो में आप देख सकते हैं कि कुछ ही सेकंड्स में गोबर को साफ़ किया गया है। इतनी स्पीड से यहाँ पर काम हो रहा है। अगर हम लेबर लगाएं तो इस काम को करने में घंटों लग जाएंगे, लेकिन इस काऊ डंग स्क्रैपर की मदद से, जो कि एक इजी सा इक्विपमेंट ट्रैक्टर की मदद से बनाया गया है, ये काम बहुत ही स्पीड से किया गया है। तो दोस्तों, इस फार्म का वीडियो आपको कैसा लगा? आपका फीडबैक हमारे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। हमने फार्म के ओनर्स की कॉन्टैक्ट डिटेल्स स्क्रीन पे एक बारी फिर डिस्प्ले कर दी हैं। ये साल में कुछ एक पशुओं को सेल करते हैं, तो अगर आप कुछ अच्छे पशु खरीदना चाहते हैं तो आप इनसे ज़रूर कांटेक्ट कर सकते हैं। जो दर्शक चैनल पर नए जुड़े हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल पर आने वाली वीडियो से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और पास लगा घंटी का बटन ज़रूर दबाएं। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो इसे लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।